बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बहावल नगर कैनाल सर्कल में जो टाइपिंग टेस्ट हुआ है वो पैराग्राफ आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस चैनल पर आपको जॉब्स के रिलेटेड जो है वो इन्फॉर्मेशन दी जाती है। जितनी भी न्यू जॉब्स आ रही हैं उनके बारे में आपको इसी चैनल पर बताया जाएगा और किस तरह से आपने तैयारी करनी है वो भी सारी चीज़ें यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। और ख़ास तौर पर मैं आपको ये बात बता दूँ कि डिप्लोमा के हवाले से अगर किसी भी कैंडिडेट को डिप्लोमा रिक्वायर्ड है, डिप्लोमा चाहिए, तो वो हमसे रब्ता कर सकता है। हम जो है वो डिप्लोमा उसको प्रोवाइड करेंगे MS ऑफिस का, और इसके लिए आप रब्ता कर सकते हैं 030875955654। आगे चलते हैं कि आज बहावल नगर कैनाल सर्कल में जो टाइपिंग टेस्ट हुआ उसमें जो पैराग्राफ आया है, इसमें जो वर्ड हैं वो न्यू वर्ड हैं। मतलब पैराग्राफ अगर आप देखें तो ईजी है, लेकिन इसमें जो वर्ड यूज़ हुए हैं वो न्यू वर्ड हैं। ये आप देख सकते हैं, ये आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। तो इसमें जो पासिंग रेशो है वो जैसा कि स्टूडेंट बता रहे हैं, तो अगर हर बैच में 15 स्टूडेंट जा रहे हैं तो उसमें से कम जो है वो 7 से 8 लोग जो हैं वो पास कर रहे हैं टेस्ट को। आगे आप खुद जो है इसका अंदाज़ा लगाएं कि कितने कैंडिडेट थे और कितने इसमें जो है वो पास हो सकते हैं। और जो स्टूडेंट ये टाइपिंग टेस्ट दे के आए हैं वो नीचे कमेंट करके बताएं कि उनकी टाइपिंग स्पीड और एक्यूरेसी कितनी आई है, क्योंकि इसमें जो है एक्यूरेसी काफ़ी स्टूडेंट जो है वो उनकी कम है, 90 से कम है। तो सारे जितने भी स्टूडेंट हैं वो जो किसी और कैनाल सर्कल में टेस्ट दे चुके हैं वो भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि उनकी टाइपिंग स्पीड कितनी आई और उनका इंटरव्यू लिस्ट में नाम आया या नहीं, और अपनी एक्यूरेसी भी शेयर करें इसके साथ, ताकि दूसरे स्टूडेंट भी इससे जो है वो अपना आगे जिनका टेस्ट होने वाला है वो इससे जो है वो एक्सपीरियंस ले सकें। तो इसमें जो है ये पैराग्राफ आपके सामने मैंने रख दिया है। अगर किसी को पैराग्राफ चाहिए वो भी रब्ता कर सकता है, और डिप्लोमा जिसको चाहिए वो भी हमारे चैनल पर जो है वो रब्ता कर सकता है। नंबर नोट कर लें 030875955654। इसके अलावा जो है आगे कोर्स में भी कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब्स आ रही हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी जगह पे जो है टाइपिंग के रिलेटेड जॉब्स आ रही हैं, उनके बारे में आपको इसी चैनल पर बताया जाएगा। आगे नेक्स्ट जितनी भी एड्स आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक लाजमी कर दें। और ये बहावल नगर कैनाल सर्कल में जो लोग टाइपिंग टेस्ट दे चुके हैं उनकी कितनी टाइपिंग आई है और कितनी एक्यूरेसी थी और किस परसेंटेज से जो है वो लोग पास हुए, ये भी आप जो है वो शेयर करें, ताकि दूसरे जो स्टूडेंट हैं वो इससे एक्सपीरियंस ले सकें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।